तेरी ये हालत किसने बनाई? नाम बोल उसका। विशाल ने। इसका मतलब उसने शराब पीना छोड़ दिया और हमारी छत्र छाया में जीना भी छोड़ दिया। अब वो हमसे नहीं बच सकता। उसने हमारा बहुत रुपया खाया है, अब हमारी गोली खाएगा। आज के बाद इस दुनिया में हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है वो। साहब, आपका दुश्मन एक नहीं दो है, ये देखिए। अर्जुन रिक्शा वाले की तरफ से दुश्मनी का पहला तोहफा। सलाम। साला तो कौड़ी का रिक्शा वाला मुझसे पंजा लड़ाता है। साले का बाजू नहीं, पूरी जिंदगी उखाड़ कर शमशान में जला दूंगा। अब मैं किसी को जीने नहीं दूंगा, रिक्शे वाले को और ना ही उस पुलिस वाले को। लो, तुम्हारी फेवरेट ड्रिंक। नहीं मीना, आज से नहीं पीनी ये कुत्ती चीज। अच्छा फैसला किया है। क्या तुम सच कह रहे हो? हाँ, वरना मैं अपनी कसम पूरी नहीं कर सकता। यशवंत राय के बेटे प्रताप राय को अपने हाथों से मारने की कसम। अरे किसकी मौत आई है? हेलो जग्गा। जसवंत राय। अरे जसवंत राय साहब, सलाम सलाम। एक का खून करना है। अरे जसवंत राय साहब, आपके कहने पर तो अपन ने धर्मपाल मिनिस्टर का ऐसा मर्डर किया, ऐसा किया कि पुलिस आज तक कातिल को ढूंढ रही है। एनीवे, किसको लुढ़काना है? बोलो बोलो। रिक्शा ड्राइवर अर्जुन। क्या? रिक्शा ड्राइवर अर्जुन? अरे भाई, जरा कॉन्ट्रैक्ट भी तो ढंग के आदमी का दिया करो। कहाँ टपोरी ओपरी को लेके आ जाते हो? चलो लुढ़का दिया, ठीक है, आगे बोलो। ठीक है जसवंत राय साहब, कल रिक्शा ड्राइवर अर्जुन की लाश पेटी में डालकर आपके पास भेज दी जाएगी। Cheers. सोडे में पियोगे या पानी में? भाई, ये अपन का जाम बनाने वाला तुम कौन? जिंदगी का आखिरी जाम पी ले। है? जसवंत राय से अभी अभी तूने जिसकी सुपारी ली है, अर्जुन। लो भाई, शिकार खुद शिकारी के पास आ गया। फोन लगा जसवंत राय को। जग्गा। यशवंत राय। कौन? रिक्शा ड्राइवर अर्जुन, तेरे बेटे की मौत का फरिश्ता। अगर तू अपनी गर्दन फांसी के फंदे से बचाना चाहता है तो अपने बेटे को मेरे हवाले कर दे, वरना जग्गा कल कोर्ट में गवाही देगा कि मिनिस्टर धर्मपाल का खून उसने तेरे कहने पर किया था। फैसला तेरे हाथ में है, बेटे की मौत या तेरी जिंदगी। मैं जानता हूं तू एक कमीना बाप है, बेटे को मारकर तू खुद जीना चाहेगा। हर इंसान जीना चाहता है, मेरा भाई भी जीना चाहता था, लेकिन तेरे बेटे ने उसे मार डाला। अब मैं तेरे बेटे को मारूंगा। बोल, सौदा मंजूर है या फोन रख दूं? नहीं नहीं, फोन बंद मत करना। मुझे सौदा मंजूर है। मैं अपना बेटा तुम्हारे हवाले कर दूंगा। तो कान खुलकर सुन, तेरे बेटे को कहां लाना है?
बड़ों की निगाह कुछ पतली परली सी लगती है। ये मुझे ऐसे क्यों देख रहा है? आज के बाद मुझे होशियार रहना पड़ेगा। अपने इस बेटे को बलि का बकरा बनाना ही पड़ेगा, वरना मेरी बलि चढ़ जाएगी। अब वो जुड़े हुए चमन के दुर्योधन, तू जी के क्या करेगा और कितनों का जीना हराम करेगा? मैं तो बचूंगा, लेकिन तुझे जरूर मारूंगा। बेटे तुमने कुछ कहा? मैंने नहीं तो डैडी, मैं तो सिर्फ सोच रहा हूं। क्या सोच रहे हो बेटे? वही जो आप सोच रहे हैं। मैं तो अपनी जान बचाने की सोच रहा हूं। डिट्टो ज़ेरॉक्स कॉपी। मैं भी अपने आप को बचाने की सोच रहा हूं। क्या कर रहा तू? खुद को बचाने की परियोजना सोच रहे हो और मुझे लटकाने की। बापू मुझे लटकी दे रहे हो और मेरे बेटे होकर मुझे लटकी दे रहे हो? हैं, मैं लटकी नहीं दूंगा, मार दूंगा, उड़ा दूंगा। पागल हो गया तू? पागल हो गया तू? अपने बाप को मारेगा? हैं, तो तुमने ये गन क्यों मच्छर मारने के लिए निकाली थी? तो तूने ये गन क्यों खटमल मारने के लिए निकाली थी? खबरदार! पीछे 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 नहीं, आगे। स्टॉप इट! तुम्हें एक दूसरे पर गोलियां चलाने की कोई जरूरत नहीं है। अरे भाई, हमें एक तोप मिल गई है। तोप? कैसी तोप? मैंने इंस्पेक्टर विशाल की मां को किडनैप कर लिया है। इससे क्या होगा? इससे क्या होगा? मैंने एक ऐसा मास्टर प्लान बनाया है जिससे जैक भी मर जाएगा और प्रताप भी बच जाएगा। लेकिन उस रिक्शा ड्राइवर का खून होगा, और जरूर होगा, और वो खून करेगा इंस्पेक्टर विशाल। वेल डन। लगता है हम अपने दुश्मन से बहुत पहले आ गए। लो डैड, शैतान का नाम लिया और वो हाजिर हो गया। अरे अपन को कहां लेके आ गए तुम? आज तो इस अर्जुन रिक्शा वाले को नहीं छोड़ेंगे। देखो जग्गा, कोई चालाकी करने की कोशिश मत करना, क्योंकि अर्जुन ऐसी जगह पर मौजूद है जहां से तुम हमेशा उसके निशाने में रहोगे। अरे मैडम, अपन तो बलि का बकरा है। गर्दन पर छुरी जसवंत राय चलाए यहाँ। अर्जुन, अपन को तो मरना ही है। ओके डैड, मैं चलता हूं। अरे तू फिक्र मत कर बेटे, मरेंगे तो जग्गा और अर्जुन रिक्शा वाला। एक बात याद रखना, जैसे मैं तुम्हें आवाज दूं तुम बचने के लिए भागना। ओके डैड। तुम्हारा भागना इंस्पेक्टर रानड़े के लिए सिग्नल होगा और रानड़े जग्गा को ढूंढ डालेगा। टेक केयर। ओके डैड। ऑल द बेस्ट। जाओ बेटे। ओके पापा। जगह, आज तेरी मौत जरूर है। गोली पता नहीं आगे से चलेगी या पीछे से। हेलो। गाड़ी में कोई नहीं है। क्या? फिर कहां है? आप प्रताप को आवाज दीजिए, मैं उसको ढूंढता हूं। प्रताप! हाँ, प्रताप! प्रताप! प्रताप मेरे बेटे! डैडी! चल उठ डैडी! अच्छा मेरे साथ। डैडी! चल चल चल। आजा, आजा, पीछे बैठ जा, पीछे बैठ जा।